तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप लोग भी कुछ ऐसे इफेक्ट लगाना चाहते हैं अपने वीडियो में, तो आप लोगों को बिल्कुल फ्री तरीका आप लोगों को बताने वाला हूं इस वीडियो में कि कैसे डाउनलोड करते हैं दोस्तों। ना ही आपके वीडियो में कोई कॉपीराइट आएगा, ना ही कुछ आएगा दोस्तों। आप लोग अनलिमिटेड दोस्तों वहां से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। ऐसा तरीका आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो में दोस्तों। और वीडियो को करते हैं स्टार्ट दोस्तों। उससे पहले आप लोग चैनल पे ना हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं अपने फ़ोन पे। सबसे पहले अपने गूगल में आ जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है दोस्तों माई स्टैंड। आपको यहाँ पे सर्च करना है दोस्तों माई स्टैंड। आपको यहाँ पे सर्च करना है दोस्तों। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक कर देने के बाद सबसे पहले ही वेबसाइट आपको दिख रही होगी दोस्तों ऊपर, माई स्टैंड। इस पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे ही यहाँ पे आप लोग क्लिक करोगे तो ये आपको दिख रहेंगे दोस्तों। ये सारे इफेक्ट हैं दोस्तों। मैं इस पर क्लिक करूँगा तो इसमें इफेक्ट बोलेगा दोस्तों। आप लोगों को मैं चेक करा देता हूँ। फाइनली आप लोगों को मैं इस पर क्लिक करता हूँ, फा वाले पे। बहुत सारे दोस्तों इसमें इफेक्ट हैं, आप कोई भी डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। सबसे पहले तो दोस्तों आप लोगों को और भी नीचे दिखा देते हैं कितने सारे इसमें इफेक्ट हैं दोस्तों। आप इसको देख लीजिए दोस्तों, कितना प्यारा है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों नीचे तक हैं दोस्तों। एक और दिखा देते हैं दोस्तों आप लोगों को। तो दोस्तों जैसे कि मुझको ये डाउनलोड करना है दोस्तों, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ इंडियन सॉन्ग पे। इस पर मैं क्लिक करता हूँ जैसे, तो यहाँ पे आपको नीचे दिख रहा होगा दोस्तों। फाइनली आपको नीचे दिख रहा होगा दोस्तों डाउनलोड MP3। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो दोस्तों ये मेरा डाउनलोड हो जाता है फाइनली। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे आ गया दोस्तों माई प्रोफाइल में दोस्तों आ गया है फाइनली। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से डाउनलोड हो गया और ये मेरे माई प्रोफाइल में आ गया या माई म्यूजिक पे दोस्तों आ गया है फाइनली। देने के बाद यहाँ पे म्यूजिक पे क्लिक करता हूँ दोस्तों। ये ऊपर ही लगा हुआ है, ये आप देख सकते हैं दोस्तों। ये हमारा इस पर आ गया दोस्तों। अब आ जाते हैं अपने एडिट वाले ऐप पे दोस्तों। मैं यू कट पे आ जाता हूँ दोस्तों। फाइनली मैं इसी से अब करता हूँ एडिट, तो मैं इसी पे आ जाता हूँ दोस्तों। इस पे आ जाने के बाद आपको फाइनली एक वीडियो उठा लेना है दोस्तों। जो भी आपका वीडियो हो, मैं इसको उठा लेता हूँ दोस्तों। उठाने के बाद यहाँ से मैं करता हूँ क्लिक कर देने के बाद ये मेरा वीडियो आ गया दोस्तों। जैसे कि मुझे इस पर एक इफेक्ट लगाना है दोस्तों, तो मैं इफेक्ट लगाने के लिए सबसे पहले तो मैं म्यूजिक पे क्लिक करूँगा दोस्तों। म्यूजिक पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो ये सारे मेरे इफेक्ट मैंने जो डाउनलोड किया है वो मेरे आ गए दोस्तों। ये मैंने इंडियन वाला किया था। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, यूज पे क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। तो ये देखिए आप लोगों के सामने आ गया। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप लोग भी कुछ ऐसे इफेक्ट लगा, इसको आप लोग एडजस्ट कर सकते हैं दोस्तों, अपने हिसाब से एडिट कर लेना दोस्तों जो भी आपका वीडियो हो दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों। तो मैं यहाँ से सेव भी कर सकता हूँ दोस्तों वीडियो को एडिट करने के बाद। आप लोग जितने चाहे डाउनलोड करें, बिल्कुल फ्री है दोस्तों। ना ही कोई कॉपीराइट आएगा दोस्तों आपके वीडियो में, ना ही कुछ आने वाला है दोस्तों। और वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों, क्योंकि ऐसे टिप्स से रिलेटेड मैं वीडियो अक्सर बनाया करता हूँ। और आप लोगों को मिलते हैं नए वीडियो में।